कुछ ऐसे शातिर पक्षी जिनका शिकार करने का तरीका सबसे अनोखा है। नंबर 3 ब्लैक हेरोन। ये पक्षी शिकार करने के लिए अपने पंखों को किसी छाते की तरह खोल लेती है, जिससे मछलियाँ इसे आड़ समझकर इसमें छिपने के लिए आती है, तो ये उन मछलियों को अपना खुराक बना लेती है। नंबर 2 पेलिकन। इन पक्षियों के चोंच और गर्दन काफी बड़े होते हैं, जिसकी वजह से इनको शिकार के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ती। ये अपने चोंच को पानी में डाल लेते हैं और जैसे ही छोटी मछलियाँ इनके चोंच में आती है तो ये उन्हें जिंदा ही निगल लेते हैं। नंबर 1 ग्रीन हेरोन। ये पक्षी कुछ ज्यादा ही शातिर है, जो अपने शिकार को पकड़ने के लिए पानी में चारा डालती है और जैसे ही कोई मछली उसे खाने आती है तो ये उसे धोखे से अपना शिकार बना लेती है।